नमस्कार। आपको खांसी बार बार परेशान कर रही है? खांसी चाहे सूखी हो या बलगम वाली, उसका समाधान है कॉफ मिक्स सिरप। यह एक प्रभावी होम्योपैथिक सिरप है जो खांसी के मूल कारण पर काम करता है और खांसी को जड़ से ख़त्म करता है। यह बच्चे हो या बड़े सभी के लिए सुरक्षित है। इसके नियमित सेवन पर बहुत अच्छे परिणाम हैं। इसे लेने के लिए आप हमारे स्टोर पीडीएम होम्यो वर्ल्ड पत्रकार कॉलोनी मानसरोवर जयपुर पर विजिट कर सकते हैं या आप हमारे नंबर 9050070721 पर कॉल या मैसेज करके घर बैठे भी मंगवा सकते हैं।